वन्यजीव फोटोग्राफी कभी-कभी 70-200 मिलीमीटर लेंस से इसलिए की जा सकती है क्योंकि आपको विषय के करीब जाकर फोटो खींचनी होती है, जिससे फोटो खींचने के लिए विषय को समय मिल जाता है। इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि आपको वो तस्वीर मिल ही जाएगी। तो आप क्या कर सकते हैं? इसके लिए आपको कम से कम 100-500 मिलीमीटर का लेंस चाहिए। ये लेंस आपको अच्छी तस्वीर तो दे सकता है, लेकिन इसकी कीमत आपके बजट से बाहर है। तो 100-200 लेंस से फोटो लेने के लिए हम क्या कर सकते हैं? हमें उस विषय पर कुछ समय बिताकर फोटो लेनी होगी। इसलिए अगर आप समय लेकर फोटो लेंगे तो आपको निश्चित रूप से अच्छी फोटो मिलेगी। मैं अगले वीडियो में इन 100-200 लेंस वाली तस्वीरों का अनुपात बताऊंगा, इसे जरूर देखें। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब और लाइक करें। आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे जरूर बताएं।